Hello students, welcome to you all in chapter 3rd, two stories about flying, part 2 Black Aeroplane in the book First Flight. The moon was coming up in the east behind me and stars were shining in the clear sky above me. अब इस स्टोरी में जो ऑथर है ही वॉज इन फ्लाइट, वो अपनी फ्लाइट में है, एरोप्लेन में है। तो वो अपने आसपास के सराउंडिंग के बारे में बता रहा है कि ईस्ट की साइड से उसे चांद दिखाई दे रहा है, बिहाइंड मी, ठीक उसके पीछे। एंड स्टार वर शाइनिंग इन द क्लियर स्काई, और आसमान बिल्कुल साफ है और ठीक उसके फ्लाइट के ऊपर से उसे स्टार्स चमकते हुए दिखाई दे रहे हैं। देयर वॉजंट अ क्लाउड इन द स्काई, आसमान में एक भी बादल नहीं है। आई वॉज टू बी हैप्पी अलोन हाई अप अबव द स्लीपिंग कंट्री साइड। ऑथर बहुत खुश हैं, क्यों? क्योंकि वो अकेला है द स्लीपिंग कंट्री साइड, और उसके एरोप्लेन से नीचे की ओर एक बहुत बड़ा शहर दिखाई दे रहा है और रात का समय है और सब लोग अपने घरों में सो रहे हैं। आई वॉज फ्लाइंग माई ओल्ड डेकोटा एरोप्लेन ओवर फ्रांस बैक टू इंग्लैंड। अब जो इसमें ऑथर है वो अपना डेकोटा एरोप्लेन उड़ा रहा है जो फ्रांस से इंग्लैंड की ओर जा रहा है। आई वॉज ड्रीमिंग ऑफ माई हॉलीडे, और अपने फ़्लाइट के दौरान वो अपनी हॉलीडेज़ के बारे में सोच रहा है। एंड लुकिंग फॉरवर्ड टू बीइंग विद माई फैमिली, और वो सोच रहा है कि आने वाले दिनों में वो जो अपना समय है छुट्टी का अपनी फैमिली के साथ बिताएगा। आई लुक्ड एट माई वॉच, जब मैंने अपनी घड़ी की ओर देखा। 1:30 इन द मॉर्निंग, तो 1:30 इन द मॉर्निंग यानी रात के 1:30 बजे थे, यानी 1:30 बजे थे। आई शुड कॉल पेरिस कंट्रोल सून, आई थॉट, तो मैंने सोचा क्यों ना मैं पेरिस कंट्रोल रूम में कॉल कर लूँ। एज आई लुक डाउन पास्ट द नोज ऑफ द एरोप्लेन आई सॉ द लाइट्स ऑफ अ बिग सिटी इन फ्रंट ऑफ मी, और जैसे ही मैंने फ्रंट ऑफ एरोप्लेन के जो फ्रंट वाला हिस्सा होता है सामने की ओर वहाँ देखा, तो मुझे आगे की ओर एक बिग सिटी, बहुत बड़ा शहर दिखाई दिया जो लाइट से जगमगा रहा था। आई स्विच्ड ऑन द रेडियो एंड सेड, मैंने रेडियो स्विच ऑन किया और कहा, पेरिस कंट्रोल डेकोटा DS 088 हियर, कैन यू हियर मी, आई एम ऑन माई वे टू इंग्लैंड, ओवर। और उसके बाद वो ऑन रेडार अपनी इंफॉर्मेशन देता है, कहाँ? पेरिस कंट्रोल रूम में। द वॉइस फ्रॉम द रेडियो आंसर्ड मी इमीडिएटली, तभी उसे रेस्पॉन्स मिलता है, DS 088, आई कैन हियर यू, हम आपकी आवाज़ सुन सकते हैं। यू ऑट टू टर्न 12 डिग्री वेस्ट नाउ, DS 088, ओवर। और उसे ये इन्फॉर्मेशन मिलती है कि उसे अभी जहाँ वो है वहाँ से 12 डिग्री वेस्ट की ओर मुड़ना है। आई चेकड द मैप एंड द कंपास, मैंने अपना मैप और अपना कंपास चेक किया। स्विच्ड ओवर टू माई सेकेंड एंड लास्ट फ्यूल टैंक, और मैंने अपना सेकेंड और लास्ट फ्यूल टैंक को चेक किया। एंड टर्न द डेकोटा 12 डिग्री वेस्ट टूवर्ड्स इंग्लैंड, और इंग्लैंड की ओर 12 डिग्री वेस्ट की ओर मैंने अपने एरोप्लेन को मोड़ दिया। आई विल बी इन टाइम फॉर ब्रेकफास्ट, आई थॉट, और उतने में मैंने सोचा कि मैं मॉर्निंग में ब्रेकफास्ट के टाइम पे ठीक पहुंच जाऊंगा। कहाँ? अपने घर। अ गुड बिग इंग्लिश ब्रेकफास्ट। एवरीथिंग वॉज गोइंग वेल, सब कुछ ठीक ठाक चल रहा था। इट वॉज एन ईजी फ्लाइट, और ये सफ़र काफ़ी अच्छा था। पेरिस वॉज अबाउट 150 किलोमीटर्स बिहाइंड मी व्हेन आई सॉ द क्लाउड्स, स्टॉर्म क्लाउड्स। अभी तक का जितना भी वो सफ़र पूरा कर चुका था वो 150 किलोमीटर्स का था। पेरिस को वो 150 किलोमीटर्स पीछे छोड़ चुका था, लेकिन 150 किलोमीटर्स के बाद अब उसे स्टॉर्म क्लाउड्स, काफ़ी घने और काले बादल दिखाई देने लगे। दे वर ह्यूज, वो काफ़ी बड़े थे। दे लुक्ड लाइक ब्लैक माउंटेन स्टैंडिंग इन फ्रंट ऑफ मी अक्रॉस द स्काई, और वो काले काले बादल इस तरीके से लग रहे थे जैसे बड़े बड़े ब्लैक माउंटेन्स होंगे। आई न्यू आई कुड नॉट फ्लाई अप and over them, and I did not have enough fuel to fly around them to the north or south. मैं जानता था कि मैं इन बादलों के ऊपर से नहीं जा सकता हूँ। एंड आई डिड नॉट हैव इनफ फ्यूल, और ना ही मेरे पास इतना ज़्यादा फ्यूल था कि मैं उसे घुमा के नॉर्थ या साउथ की डायरेक्शन में ले जाऊँ। आई ऑट टू गो बैक टू पेरिस, आई थॉट, मैंने सोचा कि मुझे वापस पेरिस की ओर चला जाना चाहिए। बट आई वॉन्टेड टू गेट होम, लेकिन मैं घर जाना चाहता था। आई वॉन्टेड दैट ब्रेकफास्ट, मैं अपने परिवार के साथ नाश्ता करना चाहता था। आई विल टेक द रिस्क, आई थॉट, मैंने सोचा कि मुझे रिस्क लेना होगा। एंड फ्लू दैट ओल्ड डेकोटा स्ट्रेट इनटू द स्टॉर्म, और मैं अपने ओल्ड डेकोटा एरोप्लेन को सीधे उन काले बादलों के बीच में लेके चला गया। इनसाइड द क्लाउड्स, जैसे ही मैं क्लाउड्स के अंदर गया, एवरीथिंग वॉज सडनली ब्लैक, सब कुछ अचानक से काला हो गया। इट वॉज इम्पॉसिबल टू सी एनीथिंग आउटसाइड द एरोप्लेन, एरोप्लेन से बाहर कुछ भी देख पाना मुश्किल था। द ओल्ड एरोप्लेन जम्प्ड एंड ट्विस्टेड इन द एयर,
अचानक से उसके एरोप्लेन में जर्क एक झटका सा आया और उसका जो एरोप्लेन था वो ट्विस्ट हो गया। आई लुक्ड एट द कंपास, मैंने कंपास की ओर देखा। आई कुडंट बिलीव, लेकिन मुझे बिल्कुल भी विश्वास नहीं हुआ। माई आईज, अपनी आंखों पर। द कंपास वॉज टर्निंग राउंड एंड राउंड एंड राउंड। जो कंपास था वो बस गोल घूमे जा रहा था, गोल घूमे जा रहा था। इट वॉज डेड, क्योंकि वो ख़राब हो गया था। इट वुडेंट वर्क, क्योंकि वो काम नहीं कर रहा था। द अदर इंस्ट्रूमेंट वर सडनली डेड टू, और धीरे धीरे मेरे बाकी इंस्ट्रूमेंट भी ख़राब हो गए, बंद हो गए। आई ट्राइड द रेडियो, मैंने रेडियो से इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश की। पेरिस कंट्रोल, कैन यू हियर मी, क्या आप मेरी आवाज़ सुन सकते हैं? देयर वॉज नो आंसर, लेकिन कोई जवाब नहीं आया। द रेडियो वॉज डेड टू, क्योंकि रेडियो भी ख़राब हो चुका था। आई हैड नो रेडियो, नो कंपास एंड आई कुड नॉट सी वेयर आई वॉज। ना तो मेरे पास रेडियो था, ना कंपास था, और ना ही मुझे पता था कि मैं कहाँ पे हूँ। आई वॉज लॉस्ट इन द स्टॉर्म, मैं उस तूफान में खो गया था। देन इन द ब्लैक क्लाउड्स क्वाइट नियर मी आई सॉ अनदर प्लेन। तभी उन काले बादलों के बीच में ठीक मेरे नज़दीक मैंने एक दूसरा एरोप्लेन देखा। इट हैड नो लाइट्स ऑन इट्स विंग, उस एरोप्लेन के विंग्स में लाइट नहीं थी। बट आई कुड सी इट फ्लाइंग नेक्स्ट टू मी थ्रू द स्टॉर्म, लेकिन मैं देख सकता था कि वो ठीक मेरे बगल में तूफान में उड़ रहा था। आई कुड सी द पायलट्स फेस, मुझे उस पायलट का फेस भी दिख रहा था, टर्न टूवर्ड्स मी, जो कि मेरी ओर था। आई वॉज वेरी ग्लैड टू सी अनदर पर्सन, उस सिचुएशन में किसी दूसरे व्यक्ति को देख के मैं काफ़ी खुश हुआ। ही लिफ्टेड वन हैंड एंड वेव, उसने एक हाथ मेरी ओर को बढ़ाया और हिलाया। फॉलो मी, और इशारा किया कि फॉलो मी। ही नोज दैट आई एम लॉस्ट, आई थॉट ही इज़ ट्राइंग टू हेल्प मी, मुझे ऐसा लगा कि शायद वो जानता है कि मैं खो गया हूँ। ही टर्न्ड हिज एरोप्लेन स्लोली टू द नॉर्थ, उसने अपने एरोप्लेन को नॉर्थ डायरेक्शन की ओर घुमाया। इन फ्रंट ऑफ माई डेकोटा, ठीक मेरे एरोप्लेन के सामने से, सो दैट इट वुड बी ईजियर फॉर मी टू फॉलो हिम, जिससे कि मुझे आसानी हो मैं उसके पीछा कर सकूँ। आई वॉज वेरी हैप्पी टू गो बिहाइंड द स्ट्रेंज एरोप्लेन लाइक एन ओबीडियंट चाइल्ड, एक ओबीडियंट चाइल्ड की तरह मैं उसके इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करता चला गया और ठीक उसके पीछे पीछे मैंने जाना शुरू कर दिया। आफ्टर हाफ एन आवर द स्ट्रेंज ब्लैक एरोप्लेन वॉज स्टिल देयर इन फ्रंट ऑफ मी, उसके बाद आधे घंटे बाद जो ब्लैक एरोप्लेन था वो ठीक मेरे सामने था, इन द क्लाउड्स, बादलों में। नाउ देयर वॉज ओनली इनफ फ्यूल इन द ओल्ड डेकोटास लास्ट टैंक टू फ्लाई फॉर 5 और 10 मिनट्स मोर। अब मेरे डेकोटा एरोप्लेन में 5 to 10 मिनट्स के लिए ही फ्यूल बचा था। आई वॉज स्टार्टिंग टू फील फ्राइटेंड अगेन, दोबारा से मुझे डर लगना शुरू हो गया। बट देन ही स्टार्टेड टू गो डाउन एंड आई फॉलोड थ्रू द स्टॉर्म। फिर मैंने देखा कि जो दूसरा वाला एरोप्लेन है वो नीचे की ओर लैंडिंग कर रहा था और ठीक मैं भी उसी के पीछे पीछे चलता गया। सडनली, अचानक, आई केम आउट ऑफ द क्लाउड्स, मैं उन काले बादलों से बाहर आ गया एंड सॉ 2 लॉन्ग स्ट्रेट लाइन्स ऑफ लाइट्स इन फ्रंट ऑफ मी। इट वॉज अ रनवे, और ठीक मैंने अपने सामने एक रनवे देखा, एंड एयरपोर्ट। आई वॉज सेफ, और मैंने सोचा कि मैं बच गया। आई टर्न टू लुक फॉर माई फ्रेंड इन द ब्लैक एरोप्लेन, मैंने पीछे मुड़ के देखा किसी उस दूसरे एरोप्लेन को। बट द स्काई वॉज एम्प्टी, लेकिन आसमान पूरा खाली था। देयर वॉज नथिंग देयर, वहाँ कुछ नहीं था। द ब्लैक एरोप्लेन वॉज गॉन, आई कुड नॉट सी इट एनीवेयर, जो ब्लैक एरोप्लेन है वो जा चुका था और मैं उसे कहीं नहीं देख पा रहा था। आई लैंडेड एंड वॉज नॉट सॉरी टू वॉक अवे फ्रॉम द ओल्ड डेकोटा नियर द कंट्रोल टावर, और अपने एरोप्लेन को लैंड करने के बाद मैं कंट्रोल टावर के रूम में गया। आई वेंट एंड आस्क्ड अ वुमन इन द कंट्रोल सेंटर वेयर आई वॉज एंड हु द अदर पायलट वॉज। मैंने कंट्रोल टावर में जाके वहाँ एक वुमन थी, उनसे पूछा कि वेयर आई वॉज, मैं कहाँ हूँ, और जो दूसरा पायलट था वो कौन है। आई वॉन्टेड टू से थैंक यू, क्योंकि मैं उसे थैंक यू बोलना चाहता हूँ। शी लुक्ड एट मी वेरी स्ट्रेंजली, उसने मेरी ओर अजीब तरीके से देखा, एंड देन लाफ्ड, और उसके बाद ज़ोर से हंस पड़ी। अनदर एरोप्लेन, दूसरा एरोप्लेन। अब देयर इज़ इन दिस स्टॉर्म, और ऐसे मौसम में, ऐसे तूफान में, नो अदर एरोप्लेन्स फॉर फ्लाइंग टू नाइट, आज रात कोई दूसरा एरोप्लेन नहीं उड़ा है। योर्स वॉज द ओनली वन आई कुड सी ऑन द रेडार, रेडार में मैंने सिर्फ आप ही का एरोप्लेन देखा। सो हु हेल्प्ड मी टू अराइव देयर सेफली विदाउट अ कंपास और अ रेडियो एंड विदाउट एनी मोर फ्यूल इन माई टैंक्स। ना तो मेरे पास कंपास था, ना तो मेरे पास रेडियो था, और ना ही मेरे पास ज़्यादा फ्यूल था। तो वो कौन था जिसने मेरी मदद की मुझे यहाँ तक पहुँचने में? हु वॉज द पायलट ऑन द स्ट्रेंज ब्लैक एरोप्लेन फ्लाइंग इन द स्टॉर्म विदाउट लाइट्स?
जो दूसरा ब्लैक एरोप्लेन था ना तो उसके विंग्स में लाइट थी, तो वो स्ट्रेंज ब्लैक एरोप्लेन कौन था और उसे कौन उड़ा रहा था। तो यहाँ आपकी स्टोरी कंप्लीट होती है। So your today homework is you have to do the exercise in page number 40 in your book. Thanks for watching.